अभी शाम हो रही थी तो थोड़ी देर पहले काफ़ी अंधेरा हो रहा था, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले ही स्नो शुरू हुई है और ये आप देख सकते हैं कि किस कदर ज़्यादा स्नो है। ठीक है, आई थिंक दिस कुड बी कॉल्ड अ स्नो स्टॉर्म, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है और ये बहुत, आपको शायद वीडियो में इतनी ज़्यादा नज़र ना आ रही हो, लेकिन ये बहुत फास्ट भी है। क्योंकि नॉर्मली जो होती है स्नो हल्की हल्की, वो इतनी तेज़ नहीं होती। दिस इज़ जस्ट सो फास्ट, जैसे बहुत ज़्यादा तेज़ हवा के साथ गिर रही हो ना। तो अभी ये सूरत हाल है यहाँ पर। और ये देखें, ये स्टोर्स हैं जिनके बाहर गाड़ियाँ खड़ी हैं और विद इन सेकेंड्स ये चेक करें गाड़ियाँ कैसे छतें उनकी भर गई हैं स्नो से, आप देख सकते हैं।